हिकअप्स यानी कि हिचकी, ये एक अचानक हो जाने वाली प्रॉब्लम है और जब ये हो जाती है तो ये बहुत एम्बैरस करती है। उस टाइम पर आप अगर अपने मुंह में छोटा सा अदरक का टुकड़ा रख लेंगे तो उससे हिचकी उसी वक्त रुक जाएगी। लेकिन अगर आपको ये प्रॉब्लम अक्सर हो जाती है तो उसके इलाज के लिए आपको चाहिए लगभग 4 इलायची, हरी इलायची छोटी वाली, उसको बहुत अच्छी तरह से ग्राइंड कर लीजिए और उसको आधा लीटर पानी में बॉईल कीजिए। अच्छी तरह से बॉईल कीजिए कि पानी जब तक आधा रह जाता है, अब आप इस पानी को बॉटल में भरकर रख लीजिए थोड़ा गुनगुना होने तक। गुनगुने पानी को एक एक चम्मच करके अगर रेगुलरली आप सेवन करवाएंगे सुबह और शाम, तो हिचकी की प्रॉब्लम पूरी तरह से दूर हो जाएगी। इसको कम से कम 1 हफ्ता ज़रूर यूज़ करना है ताकि ये प्रॉब्लम पूरी तरह क्योर हो जाए अगर ये रीअकरेंट प्रॉब्लम है तो।